आपका एक बार फिर आपके अपने इस चैनल आज के मौसम में जानेंगे मौसम की ताज़ा अपडेट। आपको अगले 24 से 48 घंटे के लिए देश भर के सभी राज्यों का मौसम का ताज़ा अपडेट बताएंगे। कहां पर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है, भारी बारिश का, कहां पर बाढ़ का अभी भी खतरा बना हुआ है और कहां पर जो है मौसम अपना मिजाज तेज़ी से पकड़ेगा। पूरी जानकारी आपको सर्कुलेशन पूरा आपको बताएंगे, तो पूरी जानकारी विस्तार से देंगे। पहली बार चैनल पर सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए मौसम की सटीक सही अपडेट पाने के लिए। सबसे पहले मौसमी सिस्टम के बारे में आपको जानकारी दे देते हैं दोस्तों, जिससे अगले 24 घंटे में मौसम का मिजाज बदलने वाला है। कम दबाव का क्षेत्र दक्षिण पूर्वी पाकिस्तान और इससे सटे दक्षिण पश्चिम राजस्थान के कुछ हिस्सों पर बना हुआ है। वहीं संबद्ध चक्रवाती परिसंचरण औसत समुद्र तल से दोस्तों 7.6 किलोमीटर तक फैला हुआ है। वहीं दक्षिण झारखंड और आसपास के क्षेत्रों में चक्रवाती हवा का क्षेत्र औसत समुद्र तल से 4.5 तक बना हुआ है। वहीं मानसून की ट्रफ रेखा की बात करें तो दोस्तों पाकिस्तान के दक्षिण पूर्व और उससे सटे दक्षिण पश्चिम राजस्थान, पिलानी, बरेली, गोरखपुर, पटना, खड़गपुर, दीघा से होते हुए पूर्व दक्षिण पूर्वी की ओर बंगाल की खाड़ी के उत्तर पूर्वी की ओर जा रही है। वहीं दक्षिण तमिलनाडु और आसपास के क्षेत्र में औसत समुद्र तल से लगभग 5.8 किलोमीटर के ऊपर सर्कुलेशन बना हुआ है, जिसके चलते अगले 24 घंटे की बात करें दोस्तों अंडमान निकोबार द्वीप समूह, तमिलनाडु के हिस्से, दक्षिणांतरी कर्नाटक, केरल में हल्की से मध्यम और एक या दो स्थानों पर इन्हीं राज्यों में भारी से अति भारी बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। वहीं नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, उप हिमालय, पश्चिम बंगाल, सिक्किम सहित पूर्वोत्तर भारत में बारिश की गतिविधियां तेज हो सकती है। इन क्षेत्रों में कहीं कहीं भारी बारिश हो सकती है दोस्तों। वहीं पूर्वोत्तर भारत, पश्चिम बंगाल, बिहार, झारखंड, ओडिशा, पूर्वी मध्य प्रदेश, पूर्वी और मध्य उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, विदर्भ के कुछ हिस्सों, तेलंगाना, कर्नाटक, केरल, रायलसीमा, आंध्र प्रदेश, लक्षद्वीप के कुछ हिस्सों में हल्की से मध्यम बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। वहीं पश्चिम मध्य प्रदेश, पश्चिम उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र के शेष हिस्सों, जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फरबाद और लद्दाख में हल्की बारिश की संभावना मौसम विभाग ने अभी जताई है। वहीं पंजाब, हरियाणा, दक्षिण राजस्थान में एक या दो स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। अगले 24 घंटे का यह मौसम का ताज़ा अपडेट हमने आपको दिया है। वीडियो पसंद आई जोरदार लाइक करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।